हाय बच्चों, एक एक्सकावेटर है बच्चों। एक्सकावेटर मशीन आज क्या काम में आती है बच्चों, दिखाते हैं आपको और कैसे काम करती है बच्चों। देखिए बड़ा सा घर बना हुआ है और बगल में पेड़ खड़े हैं बच्चों। कैसे पेड़ को गिराता है काट के, देखिए बीच में से पकड़ के गिरा दिया बच्चों। देखिए घर को भी कैसे गिराता है एक्सकावेटर मशीन, बहुत काम में आता है बच्चों। देखिए इस पेड़ को भी गिरा दिया। चलिए अब अपने एक्सकावेटर मशीन को हम लेकर चलते हैं बच्चों वॉशिंग पॉइंट में लेके आ गए बच्चों, क्योंकि हो गई थी बहुत गंदी बच्चों। क्योंकि इसे धोने के बाद हम फिर इसको लेके चलेंगे बच्चों। देखिए अच्छे से वॉशिंग के लिए हम इसके ऊपर झाग मार देते हैं। पूरा मारने के बाद बच्चों देखिए ब्रश से हम इसको कर देते हैं क्लीन बच्चों। अच्छे से ब्रश इसके ऊपर मार देंगे बच्चों। ब्रश मारने के बाद हमारी मशीन हो जाएगी बच्चों क्लीन। इसके बाद हम पानी मारेंगे बच्चों, अपने एक्सकावेटर मशीन पे पानी मार देंगे। चलिए बच्चों, ये देखिए बच्चों, इसका नाम है गार्बेज ट्रक। एक कचरा उठाने के लिए काम में आती है, कचरा गाड़ी इसे कहते हैं बच्चों, और नाम है गार्बेज ट्रक। जो मलबा हम लोग गिराए थे बच्चों एक्सकावेटर से, उस मलबे को अपने अंदर जो ग्रीन कलर का बड़ा सा ये है, इसके अंदर भरेगी बच्चों और भर के लेके जाएगी बच्चों। देखिए चलिए बच्चों, इसका काम क्या आता है देखिए। कचरा गाड़ी बच्चों आ गया। जितना मलबा नीचे गिरा हुआ है बच्चों, सारा मलबा ये गाड़ी लेके जाएगी बच्चों। गाड़ी का काम है बच्चों, इसका नाम है गार्बेज ट्रक बच्चों। गार्बेज ट्रक का पीछे का जो होता है बच्चों बड़ा सा, उसमें हॉल होता है बच्चों, जगह होता है उसमें सामान रखने के लिए, कचरा उठाने के लिए बच्चों। ये बहुत काम में आती है कचरा उठाने के लिए। कहीं सामान रखा हुआ है उसे रखने के लिए और लेके जाने के लिए ले आकर डंप कर देती है बच्चों। इसका नाम ही कचरा गाड़ी है बच्चों। देखिए कैसे वॉशिंग होने के बाद जल्दी बच्चों। चलिए बच्चों, ये देखिए बच्चों, इसका नाम है लोडर मशीन। इसका काम है सामान को उठाना, मिट्टी को उठाकर भरना ट्रक में और मिट्टी को ढकेलना, और क्या कहते हैं बच्चों, कचरा हो कचरे को ढकेलना, इसका काम है बच्चों। इसका टायर पंचर हो गया था, बनने के बाद चल दिया बच्चों ये। चलिए बच्चों देखिए कैसे काम कर रहा है बच्चों ये लोडर मशीन। जितनी नीचे घास लगी हुई है कैसे इसको साफ कर रहा है, छिलके बेकायदे क्लीन कर रहा है बच्चों। इस देखिए यहाँ पे ज़मीन को पूरा साफ कर देगा, घास जो भी लगा हुआ नीचे कचरा बच्चों, देखिए मार के साफ कर दिया बच्चों। इसका ये काम है बच्चों। चलिए हम आ गया हमारा लोडर मशीन वॉशिंग पॉइंट में बच्चों। इसको हम बुलडोजर भी कह सकते हैं बच्चों, लेकिन इसका ज़्यादा नाम है लोडर मशीन बच्चों। चलिए इसको हम अच्छे से वॉश करते हैं बच्चों। वॉशिंग करने के बाद बच्चों इसको हम लेकर चलेंगे बच्चों फिर अपने गैरेज में बच्चों। देखिए हमारा वॉशिंग चालू है बच्चों। इसको हम अच्छे से वॉश करेंगे बच्चों। फुहारा मारने के बाद इसके ऊपर हम अच्छे से ब्रश मारेंगे बच्चों। चलिए हम इसको ब्रश मार देते हैं बच्चों अच्छे से। देखिए बच्चों ब्रश मारा गया हमारा। ब्रश मारने के बाद बच्चों इसको हम अपने लोडर मशीन को लेकर जाएंगे बच्चों। लोडर मशीन हमारा बहुत काम में आती है बच्चों। क्या काम है लोडर मशीन आया बच्चों, आपको दिखा दिए बच्चों। चलिए बाय बाय बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।